अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल वर्ल्ड स्टाइल। आज हम आपको मशीन के बारे में बताएंगे। कुछ व्यूवर्स ने रिक्वेस्ट की थी कि मशीन के बारे में कुछ बताया जाए, तो हम आपको बताएंगे कि मशीन की किस तरह से केयर की जाती है ताकि लॉन्ग टाइम चले ये। अच्छा व्यूवर्स, सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा, ये देखिए हमने ये लाइट लगाई हुई है। ये देखिए ये लाइट लगाई हुई है। अब अबाया का जो काम होता है ये ब्लैक काम होता है, तो इसके लिए देखिए ये स्विच से हमने ये लाइट ऑन कर दी है, ठीक है, ताकि रोशनी रहे। ब्लैक काम होता है, ब्लैक काम के ऊपर रोशनी ज़रूरी होती है ज़्यादा। सबसे पहले इस चीज़ का देखिएगा कि हमें रोशनी लाजमी चाहिए ब्लैक काम के लिए। अच्छा ये देखिएगा व्यूवर्स, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ ये मोटर का। ये देखिए मोटर का स्विच ही है, हमने ऑन कर दिया। ये देखिएगा इसके नंबर। अच्छा, इस मोटर की ख़ास बात ये सब, इसके वोल्टेज बहुत कम है, पावर बहुत कम लेती है ये मोटर, ठीक है। इसके स्पीड जो है कम ज़्यादा भी कर सकते हैं हम, जितनी स्पीड चला सकते हैं उतनी कर सकते हैं। ये देखिएगा स्पीड इसकी, ये माइनस है। ये देखिएगा ये 4 बटन दिए गए। अगर हमें कम करनी है तो ये माइनस करना होगा हमें। ये देखिएगा नंबर चल रहे हैं, ये इस तरह से ये कम होगी। अगर हमें स्पीड बढ़ानी है तो हमें ये प्लस से इसकी स्पीड बढ़ानी होगी। ये देखिए ये नंबर बढ़ रहे हैं, इससे जितनी स्पीड करना चाहे उतनी स्पीड हो सकती है। सभी बस ये देखिएगा, सबसे पहले हमें इसको मशीन को ये स्टैंड को ना थोड़ा आगे कर देना है ताकि ये मशीन से टकराए नहीं। इसके बाद फिर ये देखिएगा इस तरह से मशीन को ये उठाना है। ये देखिएगा व्यूअर्स, ये मशीन को इस तरह से बिल्कुल साफ़ रखनी है। ये ऑयल लगा हुआ है, इसमें ऑयल डला हुआ है। ये देखिएगा हाई और लो लिखा हुआ है इसमें इतना रखना है ऑयल, इससे ना ज़्यादा हो ना कम हो, भाई इतना रखना है इसमें ऑयल। ये देखिएगा ख़ास करके इस जगह की ख़ास सफाई रखिएगा। ये देखिए ये धागे का रेशा आ जाता है, कपड़े का रुआं रेशा वगैरह जो आ जाता है ना, ये इसको साफ़ किया जाता है। ये इसको जितना साफ़ रखेंगे उतनी ज़्यादा लॉन्ग टाइम चलेगी मशीन। ये इसका ख़ास केयर रखना पड़ती है इसकी मशीन की। सभी बस ये देखिएगा इसके ऑयल जो डला हुआ ना इसके अंदर, ये ज़्यादा ब्लैक नहीं हो ऑयल। ये देख रहे हो अभी बिल्कुल सही है। ऑयल का जो कलर होता है ब्राउन कलर, वो कलर है, इसमें ब्लैक नहीं हो, ठीक। अच्छा ये देख रहे हो आप, ये पंप है इसका मशीन का। ये इस पंप से, ये पंप नीचे मशीन ऑयल में जाता है। ऑयल इसके मशीन की सब जगह पर ये पंप लेकर जाता है ताकि ये पूरी मशीन रवा रहे। सभी बस ये देखिएगा ये पंप है। अब इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ ये किस तरह से काम करता है। ये मशीन को हम सीधा कर देंगे तो ये ऑयल में चले जाएगा ये पंप। फिर मशीन चलती है ना, तो ये पंप के ज़रिए पूरी मशीन के अंदर ऑयल होता है इसका। देखिए अब मशीन को नीचे करते हैं, बड़े एहतियात के साथ करिएगा व्यूअर्स। ये देखिए ये इसका बेल्ट है, बेल्ट पे भी ध्यान रखना है आपको। ये इस तरह से इसको मशीन को सीधा करना है। ये देखो बेल्ट भी अपनी जगह पर आ गया। अच्छा व्यूअर्स ये देखिएगा, ये जो मैंने आपको बताया था फ़िल्टर का, वो फ़िल्टर यहाँ पर आता है। ये देखिए ये तेल, ये देख रहे हैं आप तेल किस तरह से आ रहा है। ये पूरी मशीन के अंदर इस तरीके से रवानगी होती है तेल की इसकी। ये देखिएगा ये इस तरह से फ़िल्टर काम करता है मशीन का। हमें तेल कहीं पर भी डालने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा ये जो तेल जो आ रहा है ना, ये देखिएगा अगर तेल इसके अंदर आ रहा है तो आपकी मशीन ओके है। अगर नहीं आ रहा तो आपकी मशीन रिपेयर होगी, फिर ये मैकेनिक के पास जाएगी। देखिएगा इस दोबारा देखिए ये इस तरह से तेल आना चाहिए मशीन में। अच्छा व्यूअर्स, अब मैं आपको बताना जा रहा हूँ ये इसकी सबसे मेन चीज़ जो है, जिसकी हमें सबसे ज़्यादा केयर करनी है। ये देखिएगा ये इसका ये नट खोलना हमें इस तरह से, इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना है व्यूअर्स। मशीन का ये जो धागा चलता है, धागे का रेशा होता है, कपड़े का रेशा होता है, ये आ जाता है इसके अंदर। इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखना, इसको हमें बिल्कुल सफाई साफ़ रखना है इसको। अच्छा देखिएगा व्यूअर्स, इसकी सफाई हमें देखिए इस तरह से करनी है। सुई ले लीजिए या कोई सुआ हो, सुआ ले लीजिए, उसको इस तरह से इसके ये जो रेशे लगे हुए इसमें कपड़े के और धागे के रेशे होते हैं, ये इसको इस तरह से निकालना होता है।
ये देखिएगा। अच्छा, ये देखिएगा, इसकी सफाई करने के लिए हमें ये बूट भी खोलना होगा। ये देखिए इस तरह से, ताकि ये हमें सफाई करने में आसानी रहे। ये देखिए, अब ये देख रहे हो रेशा, ये धागे का रेशा होता है, कपड़े का रेशा होता है ये। इससे ये सफाई कर कर हम लोग, ये देखिएगा इस तरह से इसकी सफाई करिए। सुआ ले लीजिए या सुई हो, सुई ले लीजिए, उससे ये इस तरह से इसके अच्छी तरह से सफाई करें, ताकि हमें सिलाई करने में कोई परेशानी नहीं हो, हमारी सिलाई जो है अच्छी सफाई से सिलाई आए इसकी। अच्छा, ये देखिएगा, ये बाज़ कपड़ा ऐसा होता है जो चलाती नहीं आगे, मशीन रुक रुक कर चलती है और कपड़ा आगे नहीं फेंकती है। वो इसकी वजह ये है, अगर इसकी हम सफाई ज़्यादा रखेंगे ना, जितनी अच्छी सफाई रखेंगे कपड़ा उतना ज़्यादा अच्छा फेंकेगी ये। क्योंकि इसकी मेन चीज़ होती है इसकी ये दांतें। ये देख रहे हो भी, बस ये इसकी दांतें जो होती है ना, मेन चीज़ इसकी ये होती है। अगर इसको ही हम सफाई नहीं करेंगे तो रेशा इसमें फंस जाएगा, अपनी जगह बना लेता है, कपड़ा वो आगे बढ़ने नहीं देता। इसकी हमें इस तरह से इसकी सफाई करनी है। ये देखिएगा, अभी बस अब मैं इसको बंद करता हूँ। ये देखिएगा, जिस तरह से खोला था ना, इसी तरह से बंद करना है हमें। ये इसको भी हमने साफ़ कर दिया। ये देखिए, इसको ये इस तरह से रख कर, अब इसका ये जो नट है ना, ये इसी तरह से लगाना है। अच्छा, इस नट को जो है इसको ढीला नहीं छोड़ना। अगर ढीला छोड़ेंगे हमारे कपड़ा भी इसमें फंस सकता है, सुई भी टूट सकती है। इसको अच्छी तरह से ये देखिएगा टाइट करा, ये इसको। अच्छा व्यूअर्स, ये देखिएगा, ये हो गया है, बंद हो गया। अच्छा, ये बूट के बारे में बताता हूँ आपको। ये देखिएगा, इसके बैक साइड से ना बूट को, अगर ये ज़्यादा घिसा हुआ होता है ना, तो कपड़ा नहीं फेंकता आगे, कपड़े में सिलाई में भी नम आती है, कपड़ा आगे नहीं फेंकता है। फिर ये आपको बूट भी चेंज करना होगा। ये देख लीजिए, देखिए, ठीक है। अब मैं इसको लगाता हूँ बूट। ये देखिएगा, ये जिस तरह से मैंने इसको खोला था, इसी तरह से इसको लगाना है हमें इसको। अच्छा, ये करना। अब मैं व्यूवर्स आपको बताता हूँ मैं इसका धागा किस तरह से डाला जाता है। ये देखिएगा, सबसे पहले हमें स्टैंड पे ये कौन रखा हुआ, स्टैंड पे ये कौन, इस तरह से धागा लेना है हमें, ठीक है व्यूवर्स। ये सबसे पहले ये देखिए, मशीन की इसको इसमें डालना है, इस कुंडी में। फिर उसके बाद ये स्प्रिंग होता है, ये टेंशन स्प्रिंग, ये इसमें डालकर इस तरह से लेकर आना है इसको। ये देख रहे स्प्रिंग, ये स्प्रिंग का टांका इस वजह सफाई से देता है, ये खिंचा हुआ टांका बिल्कुल फिनिशिंग से प्लेन टांका देता है ये। इसके बाद फिर हमने इसकी कुंडी में ये धागा डालना है, ये इस तरह से। फिर ये यहाँ से धागा लेना, ताकि मशीन जब चले तो ये धागा उलझे नहीं। अब इसके सुई में धागा डालना हमें। ये देखिए। अच्छा भी बस ये देखिएगा, ये इसकी है बाबिन केस, ठीक है। अच्छा, इसमें हमने धागा इस तरह से लेना होता है। ये इसकी पत्ती है, पत्ती में से इस तरह से धागा लेना होता है, ठीक है। धागा इतना हो बिल्कुल नॉर्मल, ना ज़्यादा टाइट हो ना ज़्यादा लूज़ हो, तो फिर ये हमें सिलाई में परेशान करेगा। इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखिएगा। अगर हमें कम ज़्यादा तेज़ टाइट धागा चलाना है, तो ये देख रहे हो आप, ये नट, ये छोटा सा नट है, ये इस नट को हमें घुमाना होगा। टाइट करना तो टाइट हो जाएगा, लूज़ करना है तो लूज़ हो जाएगा धागा। ये यहाँ से इसकी सेटिंग होती है इसकी। अब ये बिल्कुल नॉर्मल है। ये देखिएगा, ये देखिएगा, ये पत्ती जो है, ये इसको ख़ास करके ध्यान में रखिएगा, क्योंकि इसमें से ये जो धागा निकलता है ना, ये अगर ये टूटी हुई है तो ये किसी काम की नहीं है, मशीन नहीं चलेगी। फिर इसको हमें चेंज करनी होगी इसको। ये पत्ती भी लग जाती है, नई बाबिन केस भी मिल जाती है, पत्ती लगा लो, पत्ती जैसा आपको बेहतर लगे। ये देखिएगा, अब ये हमें मशीन में लगानी है। ये मशीन में इस तरह से लगा कर इसको, अब ये सबसे पहले हमें नीचे धागे को ऊपर लेकर आना है। ये देखिएगा, इस तरह से धागा ये ऊपर आता है। ये देखिएगा, अब इसको पीछे कर देना हमें धागे को, ठीक है। अब मैं आपको सिलाई लगा कर बताता हूँ।
ये देखिए, कोई भी रफ़ कपड़ा लीजिए, उसके ऊपर ये इस तरह से सिलाई लगाइए। ये देखिए, ये देखिए टांका कितना फिनिशिंग से, ये देखिए, ये चीज़ देखिए, फ्रंट और बैक दोनों तरफ से बिल्कुल बिल्कुल फिनिशिंग से। ये मैं सिलाई लगा सकता था ब्लैक कपड़े पर भी, पर ब्लैक कपड़े पे सिलाई नुमाया नहीं होती है। ये देखिएगा, जितना मशीन का केयर करेंगे, जितनी सफाई से रखेंगे मशीन को, उतना अच्छा टांका देगी मशीन। अच्छा व्यूअर्स, वीडियो अच्छी लगी हो आपको तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। इंशाल्लाह इस तरीके की वीडियो और मैं आपको बताऊंगा कि इसके बाद जो हमें वीडियो बनानी है, शादी मैक्सी की स्टिचिंग बतानी है आपको, कि किस तरह से। कुछ व्यूअर्स ने कहा था कि शादी मैक्सी की स्टिचिंग बताओ, वो मैं आपको बताऊंगा इंशाल्लाह बहुत जल्द। व्यूअर्स, नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं इंशाल्लाह, आपसे बहुत जल्द मुलाकात करेंगे। जब तक आप अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़।